जय जगन्नाथ। आपको तो पता ही होगा कि मैं ट्रेन में सफ़र कर रहा हूँ। मैं बगी में सो रहा था और मुझे थोड़ा सा सुसु लगा तो मैं आ गया बाहर घूमने के लिए। जब मैं बाहर आके देखा तो बहुत ही ज़ोर से बारिश हो रही है। आप देख सकते हो कितना ज़ोर से बारिश हो रही है। गाँव से निकला था तो तभी भी बारिश हो रहा था और अब भी बारिश हो रहा है। मुझे लग रहा है गाँव में भी बारिश होगा होता। एक बिस्किट चिप्स। देख रहे हो टीटी जी खड़े हैं और मैं यहाँ पर स्टाइल मार रहा हूँ। फर्क ही नहीं पड़ता कोई है या है नहीं है।